बारिश हो रहा है इधर, लड़की आ रही है उधर से, छाता लिया है शायद। अरे क्या है? तुम्हारे पास छाता है तो तुमको भीख के आने की क्या जरूरत है? तो फिर कैसे आए? अरे इसको माथा लगा के चलो। सही अरे बात। भाई छाता ये तो लगा मैंने के सोचा आओ। ही नहीं। थैंक यू भाई, आप बता दिए। लो सही में ना, लड़की का दिमाग कहाँ होता है, आप लोग बताओ कमेंट में। नहीं नहीं, क्या बोली, क्या कर रही है? घुटने में होता है, ये तो आज हमको पक्का पता चल गया। सही बात हुआ भाई।